हाय गाइस, दिस इज़ टेक्निकल राठौर और आप देख रहे हैं यू वॉच U8 का अनबॉक्सिंग एंड हैंड रिव्यू। तो आप इस वॉच को अमेज़ोन और ईबे जैसी साइट से आप ऑर्डर कर सकते हैं। और आपको ये इस वॉच इस वॉच को का बॉक्स कुछ इस तरह देखने को मिलेगा। म्यूज़िक प्लेयर इसमें मिलेगा आपको, और आपको इस बॉक्स में ये USB केबल मिलेगी जिससे आप अपना वॉच चार्ज कर सकते हैं। और ये इस वॉच के प्राइस 700 रुपीज़ है, और आपको इसमें हो सकता है ये डिस्काउंट वगैरह भी मिल जाए, क्योंकि ये बहुत लोग बेच रहे हैं ऐसी साइट्स पे। और व्हाट्सएप और नोटिफिकेशन जो आपका, अगर आपका अकाउंट है तो आपको इस वॉच में उन ऐप्स की नोटिफिकेशन देखने को भी मिलेगी। और तो ये आप देखते हैं इस बॉक्स के बैक पे क्या है। आपको इस बॉक्स के बैक पे स्मार्ट वॉच का फुल इंट्रोडक्शन मिलेगा और स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेगी। इसमें कुछ ऐसी ऐप्स हैं: आंसर एंड डायल कॉल्स, अलार्म क्लॉक, म्यूज़िक प्ले, स्टॉप वॉच, फ़ोन बुक, वाइब्रेशन, पेडोमीटर, एंटी स्लाइड रिमाइंडर, रिमोट कैमरा और एफएम रेडियो ऑप्शनल है। तो अब आपको दिखाते हैं इस बॉक्स के अंदर आपको वॉच कैसे मिलेगी। वॉच कुछ आपको इस तरह देखने को मिलेगी रैप की हुई, जब आप इस बॉक्स को खोलेंगे। और बॉक्स खोलने पे आपको ऐसे दिखेगा। और ये आपको USB केबल देखने को मिलेगी, और ये USB केबल कुछ इस तरह दिखती है। और इस फ़ोन का यूज़र मैनुअल देखने को मिलेगा। अब आपको दिखाते हैं वॉच और उसकी फ़ीचर्स। ये वॉच स्टाइलिश तो है वैसे, हाँ स्टाइलिश है। अब इसे खोल के दिखाता हूँ। जब आप खोलेंगे इसे तो ये आपका एनालॉग स्टाइल आएगा वॉच का, टाइम का जो अब टाइम दिखाएगा। और इसमें आपको ये मेन्यू है, ये सेटिंग्स, एंटी लोस्ट, पावर सेवर, रिंगटोन। पावर सेवर इसलिए क्योंकि इस वॉच का जो बैटरी बैक है वो 230 mAh का है, जो ज़्यादा चलता नहीं है ज़्यादा देर। मैक्सिमम आपका, अगर आप ब्लूटूथ से कनेक्ट ना करें और सीधे सिंपल वॉच की तरह इसे यूज़ करें तो मैक्सिमम 3 डेज़ चलेगा। और वैसे अगर आप पूरे दिन ब्लूटूथ से कनेक्ट करे रहें तो मैक्सिमम 9 आवर्स। एंटी लॉस्ट जो फंक्शन है वो आपका फ़ोन ट्रैक करेगा जो अगर आपका फ़ोन खो गया तो। इसमें अलार्म, कैलेंडर, पेडोमीटर, स्टॉप वॉच। पेडोमीटर जो आपके, अगर आप चलोगे तो आपके स्टेप्स काउंट करेगा। कैलेंडर, पेडोमीटर। ब्लूटूथ, फ़ोन बुक, डायलर, मैसेजेस। ऐसे ऐसे ऐसा आपको देखने को मिलेगी जो आपको फ़ोन्स में मिलती है। कॉल्स, जो आपने अभी तक कॉल्स करी है, मिस कॉल्स वगैरह, ऑल कॉल्स, रिसीव कॉल्स। BT म्यूज़िक, BT नोटिस, BT कैमरा, ये सारे आपको ब्लूटूथ से कनेक्ट करके ही चलेगी ये सारी ऐप्स, ये तीनों। BT म्यूज़िक में अगर आप ब्लूटूथ से कनेक्ट करके चलाएंगे तो आपके जो फ़ोन में जो म्यूज़िक्स होंगे, सॉन्ग्स होंगे, वो आप इस वॉच में चला सकते हैं। आवाज़ भी बहुत तेज़ है इसकी। मैं आपको वो इसके BT फीचर्स में आपको अपनी अगली नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। BT नोटिस में आपको फेसबुक और व्हाट्सएप वगैरह के नोटिफिकेशन मिलेंगी। BT कैमरा, जो फ़ोन में कैमरा चल रहा होगा, वो सब आपको बाद में अपने नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। इसमें आपको कैलकुलेटर और ये स्लीप मॉनिटर, ड्रिंक वाटर जैसी ऐप्स मिलेंगे, फीचर्स मिलेंगे जो बहुत बढ़िया हैं, बहुत कम देखने को मिलते हैं ऐसी वॉचेस में। तो मेरी राय तो आप इसे ले लीजिए। 700 रुपये ज़्यादा अमाउंट नहीं है, और बहुत बढ़िया वॉच है, स्मार्ट वॉच है ये। कुछ इस तरह देखने को मिलेगा इसका आपको। और ये आपका बैटरी देखने को मिलेगी, जहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि आपकी कितनी बैटरी बची है और कितना ख़त्म हो चुकी है। और सेटिंग्स में क्विक रिस्पांस में आपको इसका QR कोड मिलेगा। क्लॉक, इसमें अब नया क्लॉक टाइप देख सकते हैं। एनालॉग क्लॉक मैंने कर रखा है, ये डिजिटल का कर दिया तो फिर आपको
डिजिटल वॉच मिलेगी जब आप इसे ऑन करेंगे। दिखाते हैं अभी हम, देख सकते हैं आपको ऐसा जब आप स्टार्ट करेंगे तो ऐसे ही मिलेगी। ये अलार्म, सेटिंग्स में लैंग्वेज आप चेंज कर सकते हैं, डिस्प्ले, सिक्योरिटी सेटिंग्स में आप अपना वो फ़ोन की सिक्योरिटी के लिए कर सकते हैं। रीस्टोर सेटिंग्स में आपको ये फीचर मिलेगा जिससे आप अपने जो वॉच है आपकी वो सीधे फैक्ट्री वर्जन पे डाल देंगे, बिल्कुल नई जैसी वॉच हो जाएगी। और थैंक्स फॉर वॉचिंग इट। आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग इट अगेन। टाटा बाय बाय, जय हिंद।